सलाम आदाब दोस्तों कैसे हैं आप आज के इस वीडियो में हम आपके लिए गजल का फन और उसकी की भी लेकर आए हैं आज हम बात करने वाले हैं गजल के फन की और उसकी हयत की तो चलिए शुरू करते हैं गजल के बारे में तो गजल जो है सबसे पहले उसकी तारीफ बयान करते हैं कि गजल अरबी जुबान का लफ्ज है किसका लफ्ज है अरबी जुबान का लफ्ज तो ये अरबी जुबान का लफ्ज है इम्तहान में सवाल आता है गजल किस जुबान का लफ्ज है तो यह अरबी जुबान का लफ्ज है जो गजाल से बना है किससे बना है गजाल गजाल एक लफ्ज है अरबी उसी से बना है गजल तो ये किससे बना है गजाल से बना है जिसके मायने हैं सुखन बायाने गुफ्तन तो गजाल के मायने क्या है मायने सुखन बायाराने, गुफ्तन तो गजल के गजाल के मायने हैं सुखन बायाराने गुफ्तन के तो सुखन होता है शायरी बा यार यार या महबूब है दोस्त के साथ तो महबूब या दोस्त के साथ गुफ्ता ने बताया गुफ्तु बातचीत यानी बातचीत तो इसका मतलब हुआ कि अपने महबूब या दोस्त के साथ शायरी भरी बातें करना क्या कहलाएगा गजल कहलाएगा तो गजल का असल मौजू ही यही है इश्क तो इसका असल मौजू क्या है असल मौजू मौजू बोलते हैं टॉपिक को इश्क़ अब देखिए गजल का असल है इश्क़ तो गजल के अंदर बातें की जाती हैं अब गजल अरबी जुबान का लफ्ज है ये गजल की पेदाइश हुई है वो अरब के अंदर हुई है और अरब से फारस के रास्ते होते हुए ये सिर्फ सुखन उर्दू में आई है कहां पर आइए उर्दू अदब में आइए तो जब उर्दू अदब में गजल का आगाज हुआ बारहवीं सदी के आसपास तो जब इसका आगाज यहां पर हुआ बारहवीं तेरह सदी के आसपास तो गजल में हुसन इश्क से भरी बातें की आने लगी जो कदीम गजलें हैं उनमें हुसन इश्क से भरी बातें की जाती हैं लेकिन जैसे जैसे वक्त में तब्दीली आई और तब्दीली आने के साथ साथ गजल के मौजुआत में वुस्सत आई मुस्लिम फैलाव आया पहले गजल में उसमें इश्कारी बातें ही की जाती थी लेकिन आज ऐसा नहीं गजल में की अब इसके में है हाल के दौर में हर तरह के मौजूद पर बातचीत की जा सकती है गजल का दायरा बहुत वसी है तो गजल के जो मौजूद में वुस्सत आई है तो अब इसमें सियासी समाजी मजहबी मुआशरती अखलाकी वगैरह। तो इसमें गजल में हर तरह के मौजूद पर गजल कही आने लगी वक्त में तब्दीली के साथ साथ तो गजल जो है इसका जवाल नहीं हुआ जैसे वक्त बदला गज़ल ने अपने आप को उस वक्त के अनुसार उस वक्त के मुताबिक ढाल लिया तो गज़ल आज सियासी सामाजिक मजहबी मजहबीआरती अखलाकी और जितने भी टॉपिक हैं जितने भी मौजू हैं सभी मौजू पर गज़ल कही जा सकती है तो ये गजल की खूबी है कि वक्त के साथ साथ बदल जाती है वक्त के हिसाब से अपने आप को ढाल लेती है इसलिए आज भी गजल की मकबूलियत बनी हुई है हर आदमी गजल को सुनना पसंद करता है वो पसंद क्यों करता है तो गजल, के समा जाती है। तो गजल की मकबूल तो याद कर लेते हैं और बा मौका जब जब उनको मौका मिलता है तो मौके के मुताबिक वो गजल के शेरों को गा देते हैं तो यही बात है कि गजल इतनी मकबूल है तो इस तरीके से गजल के मौजूद में आई है और गजल के मौजूद वसी हो गए और और आज हर तरह के मौजूद पर गजल कही जा रही है सुनी और सुनाई जा रही है अब गजल के बारे में जो मुख्तलिफ शायर हैं, उन शायरों ने क्या कोल कहे हैं गजल की तारीफ अलग अलग शायरों की अंदाज में की है किसने इसकी तारीफ की है किसने इसकी मुजम्मत की है तो आइए जानते हैं गजल पर शायरों के कोल के बारे में किन शायरों ने क्या कौन कहे हैं तो आया वाले कौन क्या रहे हैं शायरों के कौन पहला कौल आता है रशीद अहमद सिद्दीकी का इसका रहा है रशीद अहमद सिद्दीकी का यह सबसे तो मशहूर व मारूफ कौल है जो गजल पर दिया गया है रशीद अहमद सिद्दीकी फरमाते हैं गजल उर्दू शायरी की आबरू है क्या है आबरू इज्जत है तो ये मशहूर कौल है इम्तहान में ज़्यादातर सवाल पूछा जाता है कि गजल को उर्दू शायरी के आबरू किसने कहा है तो वो आता है वहां जवाब रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा है तो इस तरीके से ये हुआ पहला पोल हमारा ये गजल उर्दू शायरी की आगू है रशिद मदगी दूसरा हमारा आता है इसके अंदर गजल शायरी का इत्र है और इम्तिहाइयों का सिलसिला है ये कहा है फिराक गोरखपुरी ने गजल के बारे में तो यहां दूसरा आ रहा है हमारे फिराक गोरखपुरी कहा है इन्होंने कहा है? है गजल शायरी का इत्र है तो फिलहाल गोरखपुर ने कहा है कि जिस तरह इत्र से इंसान महक जाता है जब हम इत्र लगाते हैं तो हमारा मन हमारा जो जिसमें है वो महक उठता है हमारे जो ये कपड़े हैं ये महक उठते हैं तो इसी तरीके से गजल जो है उसने उर्दू अदब के उर्दू शायरी के बाग को महका दिया है किसने गजल ने तो ये फिलाक गोरखपुरी फरमा रहा है गजल की तारीफ के बारे में अगला हमारा आता है कलीमुद्दीन अहमद कलीमुद्दीन तो अहमद जो है ये गजल के बारे में क्या फरमाते हैं तो कलीमुद्दीन अहमद फरमाते हैं कि गजल जो है ये नीम वहशी सिंफ सुखन है क्या है नीम वहशी सिंफ सुखन है तो कलीमुद्दीन अहमद इसको कहते हैं नीम वह वह सिंफ सुखन सुखन तो कहते हैं कि गजल क्या है वहशी है। तो ये गजल की बुराई करते हैं गजल को हैं। अगला हमारा आ रहा है अलता हाली। हाली गजल के बारे हैं। तो हाली कहते हैं गजल बे वक्त की रागिनी है यहां पर नजर आते हैं हाली कहते हैं बेवक्त की रागिनी है बेवक्त यानी बिना वक्त के राग अलापती रहती है हालिया कहना है कि गजल बिना वक्त के अपना राग अलापती है बिना काम की बातें करती है काम की बातें गजल में नहीं की जाती है तो हाली का यह कहना है नज्म को गजल पर फोकियत देते हैं यानी आला दर्जे का बताते हैं अगला हमारा आ रहा है इसमें अजमतुल्ला खान अजमतुल्ला खान जो है इन्होंने भी गजल की यहाँ पर मुजम्मत की है इन्होंने कहा है गजल गर्दन जिदनी सिंह सुफन है यानी गजल की गर्दन उड़ा देना चाहिए गजल क्या है गर्दन जितनी गर्दन उड़ाते हैं लाइक यानी इतनी बुरी है यानी खराब है उस तरीके से ये गजल की तारीफ और बुराई अलग अलग शायरों ने यहाँ पर की है किसी ने गजल की तारीफ की है और किसी ने गजल की मजम्मत की है तो अलग अलग शायरों के जो तो कॉल आए हैं वो हमने यहाँ तहरीर किए हैं यहाँ पर लिखे हैं तो इस तरीके से अलग अलग शायरों ने गजल के बारे में अपने ख्यातों का इजहार किया है अब हम अपने भी एक ख्याल बनाते हैं गजल क्या है तो गजल एक दिल से निकली हुई आवाज है जो दूसरे दिल के अंदर जाकर के समा जाए तो ये है गजल इसको हम लिख लेते हैं तो दोस्तों ये थी इस तरीके से गजल की तारीफ और उस पर कहे गए शायरों के और आइए चलते हैं गजल की या के बारे में चलिए शुरू करते हैं गजल की अजय गरकी अभी हमने गजल की तारीफ और शायरों के पोल पढ़े हैं तो आप वो याद कर लीजिए क्योंकि उनमें से गजल से जुड़े हुए अहम सवाल आते हैं आइए पढ़ते हैं अजय गर्की के बारे में कि गजल की अजजाए गरकी या उसकी हेयत क्या है हेयत बोलते हैं शक्ल को तो गजल की शक्ल कैसी उसका प्रारूप कैसा है कितने उसके हिस्से हैं किन हिस्सों से मिलकर गजल बनती है हम ये यहाँ पढ़ रहे हैं तो पहला आता है यहाँ गजल की अजय गर्की पहला यहां पर आया मतला क्या आएगा मतला गजल की पांच अजी होती हैं। मतला, है मतला रदीफ काफिया मकता हैं मतला तो मतला क्या होता है गजल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में रदीफ और काफिया आते हैं वो मतला कहलाता है अब देखिए यहां पर हमने इसकी मतला की तारीफ सुन ली है हम यहां एक शेर लिखते हैं इस शेर के जरिए हम जानेंगे कि मतला क्या होता है था हुन से मुस्तवार से मुस्तवार मुस्तवार उसके जो नूर था नूर था खुर्शीद में भी खुर्शीद में भी उसी का जर्रा जहूर था तो ये मीर मीड़ तकी की गजल का मतला है था उसमें से मुस्तार, उसके जो नूर था खुर्शीद में उसी का जर्रा जहूर था अब इस शेर के अंदर आप देखिए कि इसके दोनों मिस्रों में ये ऊपर वाला एक मिश्रा है एक मिश्रा है। शेर जो होता है तो ये ऊपर वाला वा है मिसरा अव्वल और ये है मिश्रा है सानी दो मिश्र के अंदर है पहला वाला मिश्रा अव्वल दूसरा वाला मिश्रा है सानी तो दोनों मिसरों के अंदर क्या है यहां पर रदीफ और काफिया आ रहे हैं ये जो आया है लास्ट में अल्फ़ाज़ नूर और जहूर ये है काफिया और ये जो आया पीछे लास्ट लास्ट में था ये है रदीफ तो था जो आया है वो तो रदीफ है ये गजल के पहले शेर के मतला के दोनों मसलरों के आखिर में आता है और बात के शेर के यानी फर्द के जो शेर होते हैं उनके दूसरे मिसरे के आखिर में आता है कौन रदीफ ये हमेशा एक जैसे होता है जिसे आया है था था ये नहीं बदलेगा और ये इससे रदीब से पहले जो आया है नूर और ज़बूर यहां लफ्ज बदला है लेकिन आखिर का जो हर्फ है जैसे नूर के अंदर आखिर हर्फ है रे ज़बूर में आखिर हर्फ फिर रे तो ये आखिरी का जो हर्फ होगा वो एक जैसा ही होगा तो ये हम वजन अल्फाज होंगे इनका वजन क्या होगा बराबर होगा एक सा होगा यानी इनसे गजल में धुन बनेगी तो काफिया से गजल में धुन बनती है ये भी गजल के पहले शेर में मतलब दोनों मिसरों में रदीप से पहले और बाद के फर्द के शेर आएंगे उसके दूसरे मिसरे में रदीप से पहले बदल बदल कर आएंगे वो कहलाएंगे काफिया तो आइए आगे, आगे देखते हैं पहला हमने मतला पढ़ा है अब देखते हैं यहां पर रदीफ रदीफ तो रदीफ आपको पता लगी क्या है यहां पर रदीफ उन्हें कहते हैं अल्फाज जो गजल के पहले शेर मतलब के दोनों मिसरों के आखिर में और बाद के शेर के दूसरे मिसरे के आखिर में आते हैं वो रदीफ कहलाते हैं था जो है ये रदीफ है था क्या है यहां पर रदीफ और ये हो गया हमारा रदीफ अगला हमारा आ रहा है काफिया तो काफिया किसे कहते हैं ऐसे हम जो ग़ज़ल के पहले शेर यानी मतला के दोनों में रदीप से पहले और के के शेर के दूसरे में रदीप से पहले बदल बदल कर आते हैं उन्हें हम काफिया कहते हैं यहां पर नूर और जहूर जो है ये क्या है यहां पर ये यह काफिया है तो ये काफिया की तारीफ हो गई काफिया काफिया के बिना गजल का तस्वूर नहीं किया सकता यानी गजल ख्याल में हम काफिया के बिना नहीं कर सकते तो काफिया ही वो अल्फाज है जो गजल में धुन बनाने का काम आता है गजल को हम अगर गाकर पढ़ते हैं तो काफिया की वजह से हम इसको गा सकते हैं इसीलिए काफिया का होना गजल में लाजमी है जरूरी है और रदीफ जो है ये गजल में हो या ना हो रदीफ के बिना भी गजल कही जा सकती है लेकिन उर्दू अदब में रदीफ को इस्तेमाल किया जाता है लेकिन जो अरबी में या फारसी में रदीफ का इस्तेमाल कम होता है तो रदीफ क्या कंपलसरी लाजमी नहीं है तो इस तरीके से यह हमारा मतला का शेर हमने लिखा है तो हो गया हमारा मतला गजल का पहला शेर मतला कहलाता है इसके दोनों में रदीफ और काफिया आते हैं फिर रदीफ ऐसे अल्फाज जो गजल के पहले शेर मतला के दोनों मिसरों के आखिर में और बाद के शेर के दूसरे मिसरे के आखिर में आते हैं वो रदीफ कहलाते हैं काफिया काफी में, में शेर शेर समझ रहे हैं कि गजल के पहले शेर में मतला के दोनों मिसरों में रदीप से पहले और बाद के शेर के दूसरे मिसरे में रदीप से पहले बदल बदल कर आएंगे हम वजन अल्फाज तो वो कहलाएंगे काफिया तो इस तरीके से हमारे तीन जुजिया अज्जाए हो गए हैं मतला रदीफ काफिया और चौथा वाला आता है यहां पर मक्ता क्या है मक्ता अब मखता क्या होता है मखता होता है गजल का आखिरी शेर पहला शेर कहलाया था मतला और आखिरी शेर कहलाया मखता तो गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयां करता है तखल्लुस बोलते हैं शायरी का नाम शायर जब शायरी करता है तो शायरी के अंदर अपना वो मुखर नाम इस्तेमाल करता है और वो नाम कहलाता है तखल्लुस जैसे गालिब का पूरा नाम है मिर्जा अजदुल्ला खान है जो तखलुसे आखिर में इस्तेमाल किया है मीर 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 पूरा नाम है मीर का का इनका नाम है हकीम मोमिन खान का कुरान इनका तखलुसे मौलाफ हु इनका है लेकिन इनका हारी तखलु है तो इस तरीके से एक क्या है है शायरी में इस्तेमाल होने वाले मुख्तर नाम इन्हें हम बोलते हैं हिंदी में उपनाम जैसे आपने पढ़ा होगा हिंदी में भी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला थिली शरण गुप्त लास्ट में आता है इस तरीके से ये क्या है उपनाम है या फिर ये अल्लुस है तो आइए मक्ता का एक शेर लिखते हैं उम्र तो सारी कटी कटी इश्क में बता हूं इश्क में बता मोमेंट आखिरी वक्त में क्या खाक मुसलमान होंगे आखिरी वक्त में क्या खाक मुसलमान होंगे होंगे तो ये मोमेंट की गजल का मकता है जो हमने यहां पर इस्तेमाल किया है इस शेर के अंदर लास्ट में पहले मिसरे के आखिर में आ रहा है मोमिन तो ये मोमिन तखलुस है तखल्लु पर इस तरीके का निशाना लगाई जाती है ये तखल्लुस की अलामत है इस तरीके इस लगाया जाता है तो ये मोमिन की गजल का मकता है मोमिन में तो हरमा रहे हैं कि उम्र तो कटी सारी इश्क में बता मोमिन यानी सारी उम्र काम कट गई इश्क आशिकी में कट गई अब आखिरी वक्त में क्या खाक मुसलमान होंगे जब हमारा दुनिया से जाने का वक्त आ गया आखिरी वक्त आ गया है तो हम क्या कर रहे हैं अल्लाह की बाज की तरफ भाग रहे हैं अल्लाह की की तरफ दौड़ रहे हैं मस्जिद की तरफ दौड़ रहे हैं तो अब क्या आखिरी वक्त में हम सच्चे मुसलमान बन जाएंगे मोमिन इसमें यह कहना चाह रहे हैं तो ये मोमिन की गजल का मकता है अगला हमारा आ रहा है गजल का लास्ट आखिरी जुज जो है बहर क्या है बहर बहर किसे कहते हैं गजल को मापने का पैमाना बहर कहलाता है गजल को हम मापते हैं उस मापने का पैमाना कहलाता है बहर कहलाता है बहर आसान भी हो सकती है मुश्किल भी हो सकती है छोटी भी हो सकती है और बड़ी भी हो सकती है तो इस तरीके से तर बहर होती है बहर ही वह जुज है जिसके जरिए हम करते हैं गजल का प्रारूप तैयार करते हैं गजल के जो मिसरे होते हैं उन मिस्रों को किस अंदाज में किस अरकान में हमें लिखना है वो बहर के द्वारा ही वो बहर के जरिए ही तय किया जाता है कि किस अरकान के तहत गजल को लिखा जाएगा जब पहला शेर मतला लिखा जाता है तो उस मतला के अरकान के मुताबिक ही आगे के शेर लिखे जाते हैं तो यह बहर क्या है गजल को मापने का पैमाना है वो बहर से ही गजल में धुन बनाई जाती है उसमें अरकान लिखे जाते हैं उन अरकानों के हिसाब से हम करते हैं गजल को गाते हैं तो गजल का पैमाना क्या हुआ है बहर है तो इस तरीके से दोस्तों ये थी गजल की अजाय तरकीबी पहला आया था हमारा मतला गजल का पहला शेर फिर आया रदीफ फिर आया काफिया फिर आया मकता फिर आया बहर उस तरीके से गजल के पांच जुज होते हैं पांच अजाय तरकीब होती है जिनसे मिलकर गजल वजूद में आती है गजल बनती है तो हमने इनको शेयर के जरिए समझ लिया है को, और मैंने जो तो आपको बोल करके इनकी तारीफ बताई है आप वो कॉपी के अंदर नोट कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं वो मिलते हैं नए वीडियो में नए नॉलेज के साथ तो आप इसको पढ़ते रहिए गजल को और गजल के बारे में अहम मालूम हासिल करते रहिए चलिए चलते हैं